अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये है टोयोटा प्रीमियो 2007 मॉडल है। ये गाड़ी बहुत ज़्यादा मिसफायरिंग कर रही है और आरपीएम ड्रॉप कर रही है और आप देख रहे हैं कोई इंजन साइन भी इसका नहीं आ रहा। कोई इंजन साइन नहीं आ रहा तो वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। ये आप देख रहे हैं ये गाड़ी स्टेबल नहीं है, आरपीएम बहुत ज़्यादा ड्रॉप कर रही है, अच्छी खासी मिसफायरिंग कर रही है। अब एरर भी नहीं आ रहा, इंजन साइन भी नहीं दे रही। फिर भी हम इसको कंप्यूटर स्कैनिंग कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं कोई एरर तो नहीं आ रहा। जैसे ही इसको स्कैन किया है ना, रीड फॉर्ड कोड पे क्लिक किया है तो कोड दिया है P105 रश एडलिंग का ये कोड है। जब आप इसको गूगल पर सर्च करेंगे इस कोड को तो इस तरह के फॉल्ट आएंगे। आप देखते हैं इस गाड़ी में यही फॉल्ट है या कोई और फॉल्ट है। तो पहले हम कर लेते हैं फॉल्ट कोड क्लियर, करते हैं यस, फिर करते हैं ओके। तो नो ट्रबल कोड, मगर गाड़ी का जो आरपीएम है वो स्टेबल नहीं है, गाड़ी मिस फायरिंग वैसे की वैसे ही कर रही है। ये है जी इसका इंजन प्रीमियो का 1500 सीसी। तो गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है, ये आप देख रहे हैं एक नंबर कोयल बिल्कुल लूज़ पड़ी हुई है, बिल्कुल लूज़ है। ये चेक करते हैं और सब जो इसकी कोयलें हैं ये चेक करते हैं कि इनमें कुछ चीज़ इनमें शॉर्टेज तो नहीं है। मुझे 100% लग रहा है इसकी कोई ना कोई कोयल शॉर्ट है, जिसकी वजह से इसने रश एडिंग का कोड दिया है। उसके अंदर भी आपको चाहिए कि आप फ्यूल का प्रेशर चेक करें, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर चेक करें, एयर माफ सेंसर चेक करें, एयर लीक चेक करें, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। मगर आपको चाहिए कि आप स्पार्क भी चेक करें। तो हम स्टेप बाय स्टेप एक एक इसकी जो है इग्निशन कॉइल चेक करेंगे और आराम से देखेंगे कि कहाँ मसला है इसका। तो जब भी काम शुरू करें तो स्टेप बाय स्टेप सब चेक करें, लाजमी नहीं एक ही चीज़ हो। ये निकालिए कोयल, ये काम कर रही है। अब हम इसकी स्टेप बाय स्टेप इसी तरीके से एक एक कोयल चेक कर लेंगे। वो क्यों कि एरर कोई नहीं दे रही, कोई फॉल्ट कोड नहीं आ रहा कि फ़लानी कोयल चेक करें, फ़लाना इंजेक्टर चेक करें, एक नंबर इंजेक्टर चेक करें या एक नंबर कोयल चेक करें, प्लग चेक करें, ऐसा नहीं है। जैसे ही एक नंबर कोयल निकाली है बाहर तो ये साइडों से अच्छी खासी शॉर्ट कर रही है और इसके ऊपर हल्का का पानी भी आ रहा है और प्लग के अंदर भी हल्का का पानी है और यही कोयल लूज़ भी थी बहुत ज़्यादा। तो ये जो कोयल है ये दोबारा चेक कराता हूँ आपको, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखें, आप देख रहे हैं शॉर्ट कर रही है, अच्छी खासी शॉर्ट है। अब हम इग्निशन कोयल बाहर निकाल लेते हैं और इसके स्पार्क प्लग खोल लेते हैं, उनको भी हम चेक कर लेते हैं कि स्पार्क प्लग की क्या पोजीशन है, उनकी क्या सूरत हाल है। कोयलें खुल गई हैं, एक नंबर ये वाली कोयल तो शॉर्ट है, ये ठीक है, ये भी ठीक है माशाल्लाह और ये भी ठीक है माशाल्लाह। अब चेक कर लेते हैं हम स्पार्क प्लग, उनकी क्या पोजीशन है। देखिए आप, जैसे ही स्पार्क प्लग पहला नंबर निकाली है ये काला स्या हुआ है, पहला नंबर स्पार्क प्लग काला स्या हुआ है। दूसरा जो है वो ठीक है, लाल सुर्ख है। तीसरा भी जो है वो भी लाल सुर्ख है, ठीक है माशाल्लाह। और चौथा भी माशाल्लाह लाल सुर्ख है, ठीक है। फॉल्ट इसके पहले ही सिलेंडर के अंदर है, स्पार्क प्लग गंदा हुआ है, ख़राब नहीं है। फॉल्ट इसका पहले सिलेंडर का है, पहले सिलेंडर की इसकी कोयल काम नहीं कर रही, जिसकी वजह से पहले सिलेंडर का स्पार्क प्लग काला हो रहा है। हम लोगों ने स्पार्क प्लग साफ़ कर लिए हैं, अब हम इसको इनके फिटिंग कर लेते हैं। एक नंबर कोयल जो थी वो लूज़ थी, लूज़ होने की वजह सिर्फ ये है कि जो इसका 10 नंबर का लगा हुआ है काबला वो फ्री है, उसकी चूड़ी फ्री है, इसलिए ये लूज़ है और पानी जा जा के तो वो शॉर्ट भी कर गई। तो हम इसका टेबलेट कवर साफ़ कर लेते हैं और इग्निशन कोयल हम चेंज करेंगे। ये चेंज करना बहुत ज़रूरी है, इग्निशन कोयल चेंज ही करनी पड़ेगी।
माशाल्लाह बिल्कुल बेहतरीन होगी सफाई। तीनों की तीनों कोयलें हम इसकी लगा दी हैं। ये कोयल शॉर्ट है, ये हम चेंज करेंगे और ये हम लोगों ने नई कोयल मंगवा ली है। हम इनकी फिटिंग करते हैं, अच्छी तरीके से फिक्स करते हैं, फिर गाड़ी करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं कि गाड़ी की क्या पोजीशन है। और जो नीचे कोयल इसकी हैं उनको अच्छी तरीके से टाइट करेंगे, अच्छी तरीके से फिक्स करेंगे ताकि वो लूज़ ना रहे, ताकि मज़ीद कोई कोयल शॉर्ट ना हो। ज़ाहिर बात है एक नंबर कोयल शॉर्ट है तो एक सिलेंडर काम नहीं कर रहा। ये 4 सिलेंडर गाड़ी है, 1500 सीसी है। एक सिलेंडर नहीं करेगा काम तो गाड़ी मिस फायरिंग करेगी, एक्स्ट्रा फ्यूल लेगी, गाड़ी पिक नहीं लेगी। जब तक गाड़ी के चारों सिलेंडर काम नहीं करेंगे इंजन के तो गाड़ी पिक नहीं लेती है। इसीलिए जब मिस फायरिंग का मसला आए तो एक एक सिलेंडर चेक करें और चेक करें कि किस वजह से मिस फायरिंग हो रही है। फ्यूल इंजेक्टर की वजह से हो रही है, इग्निशन कोयल की वजह से हो रही है। मिस फायरिंग होती है स्पार्क प्लग शॉर्ट होने की वजह से, इग्निशन कोयल शॉर्ट होने की वजह से, फ्यूल इंजेक्टर बंद होने की वजह से। अगर ये सब चीज़ें ठीक हों तो हेड के वाल लीक होने की वजह से मिस फायरिंग होती है। तो इस गाड़ी का फॉल्ट था, इसकी इग्निशन कोयल 1 ख़राब थी, वो शॉर्ट थी, आपने देखा वीडियो में, जिसकी वजह से गाड़ी मिस फायरिंग कर रही थी। जब गाड़ी मिस फायरिंग करती है, एक्स्ट्रा फ्यूल लेती है और गाड़ी पिक भी लेती नहीं है। ऐसा काम माशाल्लाह मुकम्मल हो गया है। अब गाड़ी करते हैं स्टार्ट और इसको करते हैं ड्राइव और चेक कर लेते हैं अब गाड़ी क्या पोजीशन है। गाड़ी को ड्राइव किया है, गाड़ी की ड्राइविंग बहुत अच्छी हो गई है, गाड़ी स्मूथ हो गई है, आरपीएम फुल ले रही है और आरपीएम स्टेबल है माशाल्लाह। काम माशाल्लाह मुकम्मल हो गया। सिर्फ फॉल्ट था इसका इग्निशन कोयल का जो शॉर्ट थी, जिसकी वजह से गाड़ी मिस फायरिंग कर रही थी। तो काम माशाल्लाह मुकम्मल हो गया। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम क़याम करें, दूसरी पढ़ें, दुआओं याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।